दिन के अंत में वे अपने घर लौटती हैं और दिन भर की कहानियां साझा करती हैं। रात में वे सपनों में उड़ते हैं और जादुई आसमान की यात्रा करते हैं। सुबह उठकर वे नए दिन की शुरुआत करती हैं और नाश्ते का आनंद लेती हैं। एक और दिन की शुरुआत होती है और वे अपने दोस्तों के साथ स्कूल जाने के लिए तैयार हो जाती हैं। शारीरिक शिक्षा की कक्षा में वे खेलती हैं और अपने सहपाठियों का उत्साह बढ़ाती हैं। वे मिलकर एक समूह परियोजना पर काम करती हैं और अपनी रचनात्मकता का प्रदर्शन करती हैं।